ही तेज खांसी चल रही है, लगातार खांसी चल रही है, तो आपको क्या करना है, गिलोय का पौधा अगर आसपास लग रहा है तो उसकी छोटी छोटी दो डंडियों को तोड़ लेना है। 1 कप पानी गर्म करने के लिए रखना है, दोनों डंडियों को डाल करके अच्छे से बॉईल कर लेना है। और इस पानी को आधा कप पानी रह जाए तब तक इसे बॉईल करके छान करके गुनगुना अगर आप दिन भर के अंदर कभी भी ले लेते हैं तो खांसी का संक्रमण पूरी तरह से ठीक होने लगता है। आपके गले में जितने भी बैड बैक्टीरिया होंगे उनकी इम्यूनिटी को सुधार देगा, आपके गले को पूरी तरह से साफ कर देगा।